अदरक का सूप बनाने के लिए एक पैन में बटर डालकर गर्म करें। कटी हुई अदरक डालकर 1 से 2 मिनट तक भूनें। पानी डालकर उबाल आने तक चलाते रहें। नमक और काली मिर्च डालें। पानी में कॉर्नफ्लोर डालकर मिलाएं और सूप में डालें। उबाल आने तक चलाएं। धनिया पत्ती डालकर 1 से 2 मिनट तक और उबालें। अदरक के सूप को बाउल में डालें और गर्म परोसें।